हेलो व्यूवर्स, रचनास क्रिएशन करची से कलम तक में आपका स्वागत है। मैं हूं रचना और मैं आपको बताने वाली हूं आज 5 तरह की सर्दी खांसी और पांचों का इंस्टेंट होम रेमेडी, जिससे आपको इस्तेमाल करते ही आपको तुरंत आराम मिल जाएगा। क्योंकि अभी मौसम चेंज हो रहा है और मैक्सिमम लोग इन चीज़ों को फेस कर रहे हैं। इसके अलावा कोरोना वायरस के डर ने लोगों के नॉर्मल सर्दी खांसी के प्रति भी डर पैदा कर दिया है। ऐसे में मैक्सिमम लोग दवाइयों की तरफ जा रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसी होम रेमेडीज हैं, आयुर्वेद और होम रेमेडीज, नेचुरल रेमेडीज, जो कि इंस्टेंट काम करती है और बहुत अच्छे से रिलीफ देती है और उसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। तो आप वीडियो पूरी जरूर देखिएगा। अगर आपके घर में किसी को भी सर्दी और खांसी हो रही है, 5 तरह की सर्दी खांसी होती है, वो मैं पूरे उसके होम रेमेडीज के साथ बताऊंगी। मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किया और होम रेमेडीज, नेचुरल रेमेडीज से जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल के रेड बटन, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर लीजिएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट सारी वीडियो अपडेट सबसे पहले मिलेगी। और मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पे विजिट करिएगा, आपको डेली यूज से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोज मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहली सर्दी होती है रनिंग नोज की, जिसमें नाक बहुत तेजी से बहते हैं। अगर आपकी नाक बहुत तेजी से बहती है तो उसको रोकना नहीं चाहिए। नाक बह रही है और लगातार छींक आ रही है तो उसको रोकने के लिए, छींक को रोकने के लिए मैं आपको उपाय बताती हूँ। 1 गिलास पानी को हल्का गर्म करना है और उसमें 5 से 6 बूंद नींबू के डालने हैं और 2 चुटकी नमक डालनी है। उसको घोलना है और सिप लेकर के पीना है। कम से कम 2 से 3 बार पीने के बाद आधे से 1 घंटे में जो कंटिन्यूस जिन लोगों को इन्फेक्शन के कारण, एलर्जी के कारण छींक आती है, वो फटाफट से रुक जाएगी। ये 100% काम करता है। 1 गिलास पानी गुनगुन करके 5 से 6 बूंद नींबू के और 2 चुटकी नमक को घोल करके सिप लेकर के पीना है। ये हो गया छींक को रोकने का उपाय। दूसरे प्रकार की सर्दी या खांसी, जिसमें सीने में जकड़न हो जाती है, यानी कि कफ जो है, बलगम जो है, वो इकट्ठा हो जाता है, तो उसको निकालने का उपाय। दूध, 1 गिलास दूध को गर्म करना है आधा चम्मच हल्दी के साथ और आधा चम्मच घी के साथ। यानी कि 1 गिलास दूध को पैन में डालेंगे, उसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच घी। उसको बॉईल कर लेंगे और हल्का गुनगुना रहने पर ही उसको सिप लेकर के पिएंगे। हल्दी और घी का जो कॉम्बिनेशन होता है वो शरीर में जो थ्रोट से लेकर के लंग्स तक बलगम जमे होते हैं उनको काटने का काम करता है और उनको निकाल देता है। कफ निकलना शुरू होता है। अगर ये बच्चों में ये प्रॉब्लम है तो वो नोज के थ्रू वो कफ निकल जाएगा और बड़ों में है तो नॉर्मल कफ वो निकलेगा। तीसरी, कंटिन्यूअस सूखी खांसी आना, जिसमें कफ नहीं होता और सूखी खांसी जो होती है ना, वो चेस्ट को बहुत इफेक्ट करती है। तो सूखी खांसी के लिए आपको लेना है 1 टुकड़ा अदरक, उसको कद्दूकस कर लेना है या कूट लेना, उसका रस निकालना है। 1 चम्मच शहद में अदरक का रस डालना है और उसमें 2 चुटकी काली मिर्च डाल के मिक्स करना है। जिस तरह से आप कप सिरप पीते हैं उसी तरह से आपको इस 1 चम्मच शहद, अदरक का रस और काली मिर्च के पाउडर को पीना है। कम से कम 2 से 3 बार ये पीना है, तो जो सूखी खांसी है वो रुक जाएगी। ये बहुत ही ज्यादा कारगर है और बहुत तेजी से काम करता है। चौथा, जिन लोगों को कंजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, स्पेशली बच्चों को कंजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, उनके लिए है ये। एक पैन में, या अगर आपके पास स्टीमर हो, भाप देने वाला हो, तो उसमें पैन पानी भर करके 4 चम्मच अजवाइन के डालें और उसको खूब बॉयल होने दें ताकि उसका भाप निकलने लगे। अगर बड़े लोगों को ये प्रॉब्लम है तो वो किसी कपड़े से उसको ढक करके उसमें स्टीम लें। और अगर बच्चों को प्रॉब्लम है तो स्टीमर को आप कमरे में चला दीजिए और बच्चे कमरे का डोर्स बंद कर दीजिए, फैन ऑफ कर दीजिए। बच्चा उसी में ब्रीथ करेगा, सांस लेगा, तो जो उसको कंजेशन की प्रॉब्लम है वो ओपन हो जाएगी। नोज के थ्रू वो सारी चीजें, कंजेशन खत्म हो जाएगी। और बड़े लोग तो बहुत ही इजिली अजवाइन का स्टीम लेना है, भाप लेना है। ये हो गया चौथा। अब मैं आपको बताती हूँ पांचवा, नॉर्मल सर्दी खांसी के लिए। तो नॉर्मल के लिए आपको क्या करना, अजवाइन की चाय पीनी है या फिर मसाला चाय पीनी है। मसाला चाय कैसे बनती है इसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल के होम रेमेडीज में शेयर की हुई है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दे रही हूँ, आप उस पर क्लिक करके उस मसाला बनाने की विधि को देख लीजिएगा। या फिर अगर आप उतना प्रोसेस नहीं कर सकते हैं, हालांकि जो मैंने मसाला बनाया है वो एक ही बार बनाते हैं और 2 से 3 महीने आराम से चलता है, लेकिन अगर आप इतना नहीं कर पाइएगा तो आपको सिर्फ करना है
पानी को गर्म करना है, उसमें 1 चम्मच अजवाइन को बॉईल करना है और उसको छान लेना है और उसमें नींबू डाल करके आपको चाय की तरह पीना है सिप ले करके। तो सर्दी खांसी नहीं होगी और चेस्ट आपका साफ रहेगा। तो ये 5 तरह की सर्दी खांसी जो अभी चारों तरफ फैली हुई है, इसकी मैंने होम रेमेडीज बताई है आपको, और यकीन मानिए ये पूरी 100% वर्किंग है। आपको बहुत ही इंस्टेंट आराम मिलेगा। और मेरी और भी नेचुरल रेमेडीज से जुड़ी वीडियोज है, उसको प्लीज प्लेलिस्ट पे जाकर के जरूर देखिएगा। अपने घर परिवार वालों पे आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। मेडिसिन के हमेशा कोई ना कोई साइड इफेक्ट्स होते हैं, बट नेचुरल रेमेडी अगर आपको फायदा नहीं करती है तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको नुकसान तो बिल्कुल भी नहीं करेगी। इसलिए कोशिश करिए कि बजाय अपने शरीर को मेडिकेटेड बनाइए, अपने शरीर को नेचुरल रेमेडीज पर डिपेंडेंट बनाइए, उनसे अपना इलाज करिए। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट जरूर करिएगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए क्या आप अपनी सर्दी खांसी को रोकने के लिए क्या नेचुरल रेमेडीज इस्तेमाल करते हैं। अगर मैं उसको अप्लाई करके जरूर देखूंगी और मैं आपका नाम लेकर के अगले वीडियो में बताऊंगी कि मुझे ये रेमेडी अच्छी लगी। और चैनल पे नए यूजर है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग रचनास क्रिएशन करची।